अगर आपको भी जंगल में किसी कांटे पर कोई जानवर ऐसे टंगा हुआ दिखे तो संभालिए कि आप किसी कसाई के इलाके में हैं और वो कसाई कोई इंसान नहीं बल्कि एक नन्ही सी चिड़िया है। ये है साइक बर्ड, जिसे दुनिया बचर बर्ड के नाम से जानती है। ये मासूम सी दिखने वाली चिड़िया अपने शिकार को मारकर सीधे कांटे वाली झाड़ियाँ या नुकीले तारों में घुसा देती है। लेकिन यह ऐसा करती क्यों है? दरअसल इनके पंजे इतने मजबूत नहीं होते कि शिकार को पकड़ के खा सकें, इसीलिए कांटे का इस्तेमाल करती है ताकि शिकार वहाँ फंसे रहे और ये आराम से उसके टुकड़े करके खा सकें। और ये भी माना जाता है कि यह अपने शिकार को तुरंत नहीं खाती, यह उसे कई दिनों तक सूली पर लटका कर रखती हैं ताकि शिकार के शरीर में कोई जहर हो तो वह समय के साथ खत्म हो जाए।